नमस्कार दोस्तों, मैं ऋषि धीरे आप सबका स्वागत करता हूं अपने चैनल हेल्थ एंड नेचर पर। कैसे पहचानें कि हमें कोरोना वायरस का इन्फेक्शन है। आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस इन्फेक्शन के बारे में। आप लोग तो जान ही रहे हैं कि ये एक महामारी का रूप ले चुका है और हम सब इस दौर से गुजर रहे हैं और हम सब परेशान हैं कि क्या करें, कैसे करें और सब इसके बारे में जानकारी चाहते हैं। तो चलिए इस पर बात करते हैं कि कैसे पहचानें कि हमें कोरोना वायरस का इन्फेक्शन है कि नहीं है। कोरोना वायरस का इन्फेक्शन अधिकतर लोगों में बुखार क्रिएट करेगा। इस बुखार के कुछ खासियत हैं। पहली बात, ये बुखार बहुत ही हल्का होगा, 99 से 100 डिग्री के बीच में, ज़्यादा तेज नहीं होगा। कभी कभी 101 तक हो सकता है, बट अधिकतर 101 से कम होता है। 99 या 101 होता है, लगभग इसी के बीच में होता है। माइल्ड फीवर, नॉट अ वेरी सीरियस फीवर। जब ये बुखार होता है तो कभी कभी ठंड के साथ भी ये बुखार आ सकता है। इसमें कॉमन है वो है बॉडी पेन बहुत ज़्यादा होते हैं, जैसे दांत दर्द, सिर दर्द, जिसे माइल्डिया बोला जाता है। ये बहुत कॉमन फीचर है इस बुखार के साथ। जो ठंड लग के बुखार आना और बॉडी पेन होना, ये एक बहुत कॉमन फीचर है इस कोरोना का। इसके अलावा इसका एक और लक्षण है, वो लूज मोशन और डायरिया है। पेट में दर्द, ये एक बहुत कॉमन प्रेजेंटेशन है कोरोना वायरस का। इसको आप इग्नोर ना करें। कई बार इसी से शुरुआत होती है और लोग सोचते हैं कि उनको नॉर्मल लूज मोशन है, पेट में दर्द हो रहा है, जबकि वो कोरोना फीवर हो सकता है। कुछ अलग से सिम्टम्स आ रहे हैं सामने, जैसे स्किन में रैशेस होता है या आई के अंदर कंजक्टिवाइटिस हो जाता है, तो ये भी एक सिम्टम है जो कि एक रेयर सिम्टम्स है। कुछ लोगों में टेस्ट एंड स्मेल जा सकता है, जो कि ये शो करता है कि डिजीज़ बहुत माइल्ड है, जो कि ज़्यादा डेंजरस नहीं होगी। सो लॉस ऑफ टेस्ट एंड लॉस ऑफ स्मेल मीन्स इट्स अ माइल्ड डिजीज, जो अक्सर देखने में आता है। कई बार इसकी शुरुआत है वो ड्राई कफ से हो सकती है, सूखी खांसी से हो सकती है और बाद में जाकर ये खांसी बुखार के साथ आ सकती है। सो ड्राई कफ समटाइम्स ऑफ बिगनिंग ऑफ दिस फीवर एंड विच कैन गो इनटू सोर थ्रोट, यानी गले में खराश होना, खांसी आना और बाद में जाके बुखार आना। तो ये कुछ सिम्टम्स हैं जो शुरुआत में आते हैं। ये बहुत जरूरी है कि आप कोरोना को शुरू में पहचानें, क्योंकि जो कॉम्प्लिकेशन है वो 6वें दिन से लेकर 9वें दिन या 10वें दिन सबसे ज़्यादा होती है। तो आपको डे काउंट करना है जब से आपके सिम्टम्स शुरू हो रहे हैं। और जो ब्लड टेस्ट कराने हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे रैपिड एंटीजन टेस्ट और RT-PCR टेस्ट, जो कि कोरोना का एक कॉमन टेस्ट है। अगर आप 5 दिन बाद कराएंगे तो हो सकता है वो नेगेटिव आएगा, तो आपको शुरू में ही कराना है। अगर आप देखेंगे कि निमोनिया वाला जो कॉम्प्लिकेशन है वो 6 डेज से शुरू हो जाती है, सिचुएशन है वो 6 डेज से ड्रॉप हो जाती है, इसलिए दिनों का हिसाब रखना बहुत ज़रूरी है। आप ट्रीटमेंट जितना जल्दी कराएंगे उतने कम कॉम्प्लिकेशन होंगे और उतने आप सुरक्षित रहेंगे। इसलिए कोरोना के सिम्टम्स को आप बिल्कुल भी इग्नोर न करें। किसी भी बुखार के शुरू होने पर उसका ट्रीटमेंट बहुत जरूरी है। तो दोस्तों, ये था कोरोना के सिम्टम्स से संबंधित कुछ जानकारी। आप कैसे पहचानें कि आपको कोरोना फीवर है या कॉमन फ्लू है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मेरे नए आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं दोस्तों इस तरह के एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक पर। तब तक के लिए जय हिंद।